खांसी ड्राई है या वेट है, आइए 30 सेकंड में जान लेते हैं। ड्राई कफ में बलगम नहीं आता, गले में खराश होती है, गले में एलर्जी होती है, ये वायरल इन्फेक्शन की वजह से हो सकता है। वेट कफ में बलगम आता है, चेस्ट में इन्फेक्शन हो सकता है, निमोनिया के भी लक्षण दिख सकते हैं। अगर खांसी, बुखार या फिर सांस फूलना लगातार 3 दिन तक जारी रहे तो तुरंत अपने डॉक्टर को से संपर्क करें, उसे दिखाएं। और इसी तरह के हेल्थ टिप्स और जानने के लिए हेल्थ विद डॉक्टर एम वासिफ को फॉलो करें। धन्यवाद।